तो ये जो रखा है ये कीबोर्ड हम साफ़ करने वाले हैं। तो दूर से देखने में साफ़ लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा पास जाएंगे इसका तो दिखेगा आपको ये कितना धूल बैठा हुआ है भाई। और बाप रे, ये सब साफ़ करना है। 3-4 महीने हो गए उसको कीबोर्ड को साफ़ करे हुए, क्योंकि ये ऐसा होता ही नहीं है कपड़ा मार के, क्योंकि अंदर अंदर तक धूल चला जाता है इसमें। तो इसको साफ़ करने का एक अलग ही हिसाब है, वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो घर बैठे हम इसको साफ़ करेंगे और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग, इस काम को शुरू करने के लिए हमको एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। वो क्या है? ये कांटे वाले चम्मच। तो ये उठा लेना कहीं से भी, आपके घर में होगा, कहीं ना कहीं किचन में होगा। इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसी की मदद से हम सारा ये काम तमाम करने वाले हैं इसका कीबोर्ड का। दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने कीबोर्ड को ऐसे रख देना है और फ़ोटो खींच लेना है पहले। अभी ये इसका लाइट नहीं चल रहा, तो मतलब फ़ोटो खींच लेना है ताकि आपको पता चल जाए कौन सा की कहाँ पर है। ठीक है, फ़ोटो खींच लेना ज़रूरी है। तो उसके बाद हमारा काम शुरू हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम इसको करेंगे साफ़। अपना कीबोर्ड तो साफ़ कर दिया है। अब आते हैं बटन पर। जो इसके बटन हैं इनको साफ़ करना है हमको। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक जग में पानी, आधा जग पानी। हम की को धोने वाले हम, तो उसके लिए हमें ये सरफ़ लगेगा, कोई सा भी सरफ़ हो आपके कपड़े धोने वाला। और इसको थोड़ा सा आधा चम्मच या 1 चम्मच डाल लेना पानी में। और ये ज़्यादा हो गया, मैं वापस डालता हूँ इसको। तो अब हम डालते हैं अपनी की, पूरी डाल देनी है अपनी पानी में। एंड अब इसको अब मिक्स करना है, थोड़ा सा अच्छी तरह से घोलना है इसको, कम से कम 5 मिनट तक, ताकि सारी धूल इसकी निकल जाए पानी में। फिर इसको घोलने के बाद थोड़ा सा 5 मिनट वेट करना है, इसको पानी में रहने देना है। तो इसको 2-3 बार पानी में, साफ पानी में निकाल लेना है। फिर उसके बाद हम इसको धूप में रखेंगे, अपनी छत पर जाना और धूप में सुखाने के लिए रख देना कि इनमें पानी ना भरा हो। अगर पानी भरा रहेगा तो आपका कीबोर्ड ख़राब हो सकता है। तो इनको इस तरीके से झटक लेना है ताकि इनका जो पानी भरा हुआ है वो निचोड़ जाए, मतलब झटके से। एंड फिर इसको 10 मिनट तक धूप में रख देना है, 10 से 15 मिनट तक। तो हमारे जो बटन हैं वो सूख चुके हैं और हम इसको पैच करने वाले हैं फिर से अपने कीबोर्ड में। तो चलिए
शुरू करते हैं। तो अभी जो मैंने आपको कहा था सबसे शुरू में कि फ़ोटो खींचना है इसका कीबोर्ड का, तो उसी की मदद से हम ये बटन जो है इस पर लगा पाएंगे सही जगह, तो वो ध्यान में रखना है। तो दोस्तों हमारा हो गया है कीबोर्ड साफ़, और मैं आपको इसको धूप में दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है थोड़ा जानने में। दोस्तों हमने अपना कीबोर्ड साफ़ कर लिया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।